क्या आपको पता है प्लेन में बैठने के बाद एरोप्लेन मोड क्यों ऑन किया जाता है? तो देखो, जब प्लेन हवा में उड़ता है तो वो एयरपोर्ट और कनेक्शन टावर से कनेक्टेड रहता है। सर जी, इधर बारिश होने वाली, इधर मत लाना, आगे से प्लेन आने वाला है, झट से कट मार देना, 2 किलोमीटर पे थोड़े बादल है, ऊपर से ले लेना। मतलब वो सब पायलट को गाइड करते रहते हैं। और अगर इस टाइम पे किसी ने एरोप्लेन मोड ऑन नहीं किया होगा तो मोबाइल अलग अलग टावर से अलग अलग कनेक्शन ढूंढेगा। और जब प्लेन तेजी से उड़ रहा है तो मोबाइल भी तेजी से कनेक्शन ढूंढेगा और वो मोबाइल कनेक्शन वेव पायलट कनेक्शन वेव में दखल अंदाजी करेगा। इससे पायलट को सिग्नल नहीं मिलेगा और प्लेन सीधा